गो। अस्सलाम वालेकुम। देखें आप पहुंच गए, यार पहले व्यू दिखाना। सुभान अल्लाह, ये है ट्रेल 5 मेरा मार्गला हिल्स नेशनल पार्क। आई लव यू मार्गला हिल्स नेशनल पार्क। इससे खूबसूरत कोई दुनिया में हो ही नहीं सकता। हम ट्रेल 5 से हमने हाइकिंग स्टार्ट की थी, अभी 4 किलोमीटर में हम पहुंचे हैं। ये सामने ट्रेल 3 है, ट्रेल 3 पे जाएंगे और वहां से उतरेंगे और दोबारा ट्रेल 5 पे जाएंगे। गर्मी बहुत थी, लेकिन जब यहाँ पहुंचे हैं और ये वादियाँ, खूबसूरत पहाड़, ये नज़ारा देख के मेरी सारी थकन खत्म हो गई है।